주머니만 주머니. 아래 갈리안 주머니 보자고도 보내래. 아월한 주머니 보자고도 보내래가나. 아월한 주머니. 아. 뭐라고 대가가 하기 미끼끼끼. 예 마가 떠온댔지야. 이 자고 자야나 삼만 오자가 빠빠로 오자가 하지 말자. शक्ल देख के बोला होगा मस्करी करते क्या नहीं नहीं मैं फेंक रहा हूं अरे नहीं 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 मैं फेंक रहा हूं अरे बिल्कुल नहीं है ना जाके किसी और को ढूंढ ले चल भरोसा नहीं तो हमारा 5034 रुपए हमको दे दो और हमको छोड़ दो